आज किस दिन की शुरुआत होती है इस धूप का मजा लेते हुए। तो आज हम आ गए हमारे मिनी सेटअप पर। तो यहाँ पर देखिए ये हमारा पौधा, इसमें फूल भी आने लगे हैं। ये देखिए छोटे छोटे, और ये भी पेड़ ग्रोथ कर रहा है। और ये सभी की ग्रोथ देखो, इनमें भी फूल आना चालू हो गए। और ये बेल देखो कितनी बड़ी हो गई है यहाँ से। और ये हमारा ये पेड़, तो ये देखिए हमारे बजीज पैरट जो कि अब दाना खाना स्टार्ट कर चुके हैं। और देखिए यहाँ से कितना बढ़िया है। और एक बजे इसने मटकी सेलेक्ट भी कर ली है, ये देखो छोटी वाली। और ये देखिए, ये देखो गाइस।